बर्ड फ्लू के वायरस से वन्य जीव और पक्षियों को बचाने के लिए गांधी प्राणी उद्यान में रोजाना दवा का छिड़काव किया जा रहा है। हालांकि ग्वालियर में बर्ड फ्लू का अब तक एक भी केस सामने नहीं आया है, लेकिन गांधी प्राणी उद्यान के पास कुछ कबूतरों के शव मिलने से दहशत जरूर बढ़ गई है। प्रदेश भर में बर्ड फ्लू का खतरा लगातार तेजी से बढ़ रहा है। ग्वालियर में अलग अलग स्थानों पर 2 मृत कबूतर संदिग्ध अवस्था में पाए गए हैं। ये दोनों मृत कबूतर चिड़ियाघर की दीवार के पास मिले हैं। फिलहाल कबूतरों की मौत किस वजह से हुई है इसका पता नहीं चल सका है, लेकिन जिले में बर्ड फ्लू को लेकर अलर्ट जारी है और गांधी प्राणी उद्यान में रह रहे वन्य जीवों और पक्षियों को इस बीमारी से बचाने के लिए यहां चिड़ियाघर प्रबंधन द्वारा लगातार सैनिटाइजेशन किया जा रहा है। हमारे यहाँ जो हमारा चिड़ियाघर है गांधी जूलॉजिकल पार्क ग्वालियर, ये 22 मार्च से बंद चल रहा है। 22 मार्च से लेकर आज तक चिड़ियाघर पब्लिक के लिए खुला ही नहीं है, जो है टोटली शट डाउन है। सिर्फ स्टाफ आता है, जानवरों का बिहेव चेक करता है और खाना देते हैं उसको, जो है और उसको डेली चेकअप करते हैं, जो है अभी। लेकिन रिसेंटली जो है बर्ड फ्लू के कुछ सिम्टम्स पाए गए हैं एमपी में, जो है उसको लेके हम लोगों ने अपने आप को यहाँ अलर्ट घोषित कर दिया है। उसमें हम सुबह शाम सैनिटाइज कराते हैं पूरे कैंपस को, डिसइंफेक्शन कराते हैं, जो है और बीच बीच में जेटिंग मशीन बुला के, बड़ा फुब्बारा वाली जो मशीन आती है जेटिंग, उससे भी चिड़ियाघर और चिड़ियाघर के चारों जो प्रेमाइसेस है उसको भी सैनिटाइज करा रहे हैं।